कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ और तुम्हारे साथ भागना चाहती हूँ। जब मैं तुमसे मिली थी तो मेरी अदाएं, मेरा शर्माना सब एक झूठ था, लेकिन अब मैं यहाँ से भाग रही हूँ। रुको रेज़े, मैं कैफे में लंच पर तुम्हारा इंतजार करूंगा। उठ जाओ डेंजी, मुझे कैफे बंद करना है। वो लड़की सच में बहुत अच्छी थी, एक अलग ही दुनिया से आई थी। उम्मीद करता हूँ तुम जल्दी एक लड़की से मिलोगे जो तुम्हारे लिए बेहतर होगी। खुश मैं आबाद हूँ, तू सबसे जुदा जुदा सा है, तू अपनी तरह तरह सा है।